पहले ये साउंड सुनो। A few moments later. ऐसे साउंड्स आपने बहुत सुने होंगे, लेकिन इन्हें ढूंढना कहाँ से है मैं बताता हूँ। सबसे पहले ब्राउजर ओपन करें और सर्च करें माई इंस्टेंट्स। फिर फर्स्ट लिंक पे क्लिक करें। यहाँ आपको हजारों साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। जैसे ही किसी बटन पे क्लिक करें, साउंड फौरन प्ले हो जाएगी। कैटेगरीज में जाकर और भी साउंड्स ढूंढ सकते हैं या सर्च बार में जो चाहे सर्च कर लें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और कमेंट में आइडिया बताएं अगला किस चीज का सीक्रेट टूल बताऊं।